So as you can see, this is OnePlus Bullet Type C. ये है कि अभी मैं अमेज़ोन से ख़रीदा है सिर्फ कूपन कोड से। जब मैं OnePlus 60 लिया था 1 नवंबर को, तो ये प्री ऑर्डर करने से ये मुझे फ्री में मिला ये हेडसेट। तो आप देखेंगे इसको अनबॉक्सिंग करने के लिए। तो शुरू करते हैं। पैकिंग बॉक्स तो अच्छा है, ये देखिए इसका लोगो, ये 3D लोगो है और पीछे इसका प्राइस दिखा हुआ है और यहाँ पे इसका ब्रांड नेम। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या है। तो ओपन करते ही नेवर सेटल लिखा हुआ है यहाँ पे, और यहाँ पे हेडफोन और पीछे क्या देखते हैं बॉक्स पे। यहाँ पे छोटा सा डब्बा है, बस लगता है इसमें बड्स होगा या स्मॉल साइज़ के लार्ज साइज़ के मिल जाएंगे। इसको साइड में करते हैं और हेडफोन देखते हैं। ओके, ये यूज़र मैनुअल दिया हुआ है, पता नहीं हेडफोन के लिए क्यों दे रहे हैं ये लोग यूज़र मैनुअल। ठीक है, तो दिस इज़ ओके, फ्लैट केबल है ये। इट्स ओके, इट्स अ गुड क्वालिटी, अच्छा खासा क्वालिटी है। अभी साउंड परफॉर्मेंस देखने के बाद ही पता चलेगा कि हेडफोन कैसा है आगे की वीडियो पे। तो आपने जो देखा ये टाइप सी वाला है। यूजुअली बहुत से फ़ोन में सपोर्ट होगा टाइप सी के, बट बेस्ट के OnePlus 60 और 6 के डिवाइस में अच्छा रहेगा। और यहाँ पे OnePlus का लोगो है OnePlus का, और यहाँ पे वॉल्यूम डाउन अप और पास प्ले बटन है म्यूज़िक का, ये भी ओके है। प्लास्टिक है, थोड़ा रबराइज्ड है, इट्स गुड। तो आगे की वीडियो में रिव्यू देखेंगे। थैंक यू गाइस।